गले में चिपका हुआ बलगम बाहर नहीं आ रहा है? तो आज बात करेंगे म्यूकोलाइट सिरप के बारे में। ये डॉक्टर रेड्डी कंपनी द्वारा बनाया गया सिरप है। इसमें होता है अमरॉक्सोल। ये बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है। किन-किन कंडीशन में इसका इस्तेमाल करते हैं? चेस्ट कंजेशन को कम करने के लिए दिया जाता है। बलगम वाली खांसी में राहत देने के लिए इस्तेमाल करते हैं। सांस लेने में आसान बनाता है। गले और चेस्ट को क्लियर करने में मदद करता है या फिर कफ रिकवरी को सपोर्ट करने के लिए दिया जाता है। क्या आपने इस सिरप को कभी इस्तेमाल किया है? अगर यूज़ किया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।